नमस्कार, हेलो बंधुओं, स्वागत है आप सबका घर बैठे पूरा वेस्ट बंगाल देखो सीरीज के फिर से एक नए एपिसोड में। और अभी हम लोग वेस्ट बंगाल के हुगली डिस्ट्रिक्ट को एक्सप्लोर कर रहे हैं और आज हुगली डिस्ट्रिक्ट के कुछ बहुत ही खूबसूरत रोड्स और सीनिक ब्यूटी को हम लोग देखने वाले हैं, जिसे देख के आपके मन में शायद ये सवाल उठ भी जाए कि क्या ये सच में हुगली डिस्ट्रिक्ट में मौजूद है। जी बिल्कुल। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले आप हमारे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ आपको वेस्ट बंगाल हुगली दिखेगा, उसको क्लिक करके आप घर बैठे बैठे पूरे हुगली डिस्ट्रिक्ट को एक्सप्लोर कर सकते हैं। और इन सभी जगहों के फुल डिटेल्ड वीडियो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी, वहाँ से आप क्लिक करके इन जगहों को बहुत ही सुंदर तरीके से देख सकते हैं। तो चलिए अब एक खूबसूरत सफ़र को शुरू किया जाए।